हेलो दोस्तों, 3 एक्सवेटर रनिंग में आप लोग को दिखा रहा हूँ। देख लीजिए आप लोग, कामास्तु 450 फर्स्ट में है। सेकंड में है वोल्वो, बीच में जो है, सेकंड का मतलब बीच में जो है। थर्ड में है कामास्तु 450। मैं वही चीज़ आप लोग को दिखा रहा हूँ। लोडिंग प्रोसेस कैसा है, कैसे माइनिंग का वर्क चल रहा है, आप लोग देख लीजिए। लोडिंग पूरा फास्ट लोडिंग हो रहा है। काम हम लोग का बहुत फास्ट चल रहा है। अभी आप लोग का सेल कटिंग हो रहा है। सेल पत्थर जो है, सेल कटिंग हो रहा है। उसके बाद दोस्तों हम लोग का कोयला टच मिल जाएगा। 3 एक्सवेटर रनिंग में आप लोग को दिखा रहा हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर एक सब्सक्राइब, लाइक, शेयर